लेकिन सिर्फ कांड पर ही आज बाहुबली नेता और पूर्व सांसद धनंजय सिंह की सफाई सामने आई है, जिन्होंने सोशल मीडिया पर लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है और ये कहा है कि मुझे पता है कि कफ सिरप के मुद्दे पर मेरे कुछ राजनीतिक विरोधियों ने पत्रकार बंधुओं को गुमराह करके मेरे बारे में भ्रामकता फैलाने का कृत्य किया है। ये मामला अंतर्राज्यीय है, अतः माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री जी से अनुरोध है कि इस मामले की व्यापक जांच सीबीआई से कराई जाए, जिससे दोषियों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई सुनिश्चित हो पाए और अनर्गल आरोपों और झूठी खबरों पर विराम लग सके।